मैंने पिछली बार तुम लोगों को जॉन डीरे, न्यू हॉलैंड और कुबोटा बताया था, और इस बार मैं तुम लोग बताता हूँ भाई आइसर, महिंद्रा और मैसी फर्गुसन। तो चलो शुरू कर देते हैं। कौन सी ट्रैक्टर कौन सी कंट्री से बिलोंग करता है? तो भाई आइसर की बात करें, आइसर बिलोंग करता है भाई इंडिया से ही। नंबर 2 पे मैसी फर्गुसन, और मैसी फर्गुसन भी भाई अमेरिका से ही बिलोंग करती हैं। बहुत सारी ऐसी अंतर्राष्ट्रीय कंपनी है जो अपने इंडिया में बड़े स्केल पे प्रोडक्शन भी करती हैं और सेल भी होती हैं। और नंबर 1 पे आती है भाई महिंद्रा कंपनी, भाई जो कि है एक इंडियन ब्रांड, और ये तो तुम लोग पता ही होगा कि महिंद्रा अपने श्री आनंद महिंद्रा के अंडर में आती है।